अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों। आजकल ख़ास करके बहुत सारी बीमारियां ऐसी आ चुकी हैं जो कि लाइलाज हैं, जिनका कोई इलाज नहीं है और सिर्फ डॉक्टर के चक्कर काटते काटते बंदे की ज़िंदगी गुजर जाती है। इसी में एक बीमारी है जो कान की बीमारी है। और कान की बीमारी कैसी बीमारी और इसका जो फ़ायदा है, अल्लाह ने चाहा जैसे मैं अभी एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ तो तुरंत होगा, क्योंकि मैंने इस पे काफ़ी रिसर्च किया है। मैं डॉक्टर हूँ, मैंने BNBIS किया है, DHM किया है, EMO किया है और इसके अलावा मैंने न्यूट्रिशन भी किया है। तो मैं इसको आपको एक शॉर्ट एक्सरसाइज है जो कि आप बड़े ही आराम से इजी घर पे अपने कर सकते हैं। जिनके कानों में सीटी बजती है, जिनके कानों में झंझनाहट की आवाज़ आती है, जिनको शोर से सर में दर्द हो जाता है, दिमाग एक उलझन में आ जाता है, जिनके कानों में हमेशा घरघराहट झरझराहट की आवाज़ रहती है, बेचैन रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए मैं आपको आज बता दूं, क्योंकि वो लोग हैं जो डॉक्टरों के चक्कर लगाते लगाते, हॉस्पिटलों के चक्कर लगाते लगाते परेशान हैं। उन्होंने लाखों रुपया खर्च कर दिया, जैसे हमारे सामने लोग उनका मामला आया भी। तो ऐसे लोगों के लिए मैं ये आज वीडियो लेके आया हूँ। आप इस वीडियो को जो है आराम से सुकून से देखें। तो करना क्या है आपको? आपको करना यह है कि आपको ये नाक बंद कर लेनी है और नाक बंद करके ये सांस रोक के जाते। मतलब मैं तो बहुत जल्दी आपको करके दिखा रहा हूँ, इसको आप टाइम लगा सकते हैं जिस तरीके से मैं अभी दिखाता हूँ। जोर लगाना सांस का, खूब खूब सांस गाल खूब फुलाने हैं ताकि कानों पर लौट आए। ये एक्सरसाइज 5 मिनट सुबह और 5 मिनट शाम इंशाल्लाह करना शुरू कर दो। ज्यादा बड़ी बात नहीं करता हूँ, इंशाल्लाह करके बोल रहा हूँ, ये चैलेंज कर रहा हूँ इंशाल्लाह करके कि एक हफ्ते में ही आप सारे डॉक्टरों को भूल जाओगे। एक बार इसको इस्तेमाल करके देखो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि और लोगों तक भी ये पहुंचे और इसका फायदा उन लोगों को जब मिले तो उसका स्वभाव आपको भी मिले। मेरी वीडियो यहीं समाप्त होती है। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।